वेलकम टू मोबाइल डॉक्टर। आज का मेरा टॉपिक आपका vivo y12 है, जिसमें कि आप देख रहे हैं कॉम्बो प्रॉपरली क्रैक्ड है पूरी तरह से। तो इसको हम आज आपको कॉम्बो रिप्लेस करना सिखाएंगे। तो सबसे पहले इसमें सिम ट्रे को निकाल देंगे हम, और जहाँ पर सिम के पास गैप होता है सिम ट्रे के पास, वहाँ से इसको खोलना शुरू कर देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें आपका फिंगरप्रिंट का पत्ता इसमें कनेक्ट होता है अंदर को। तो इसका स्क्रू खोल के हम सबसे पहले फिंगरप्रिंट को रिमूव करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें स्क्रू सील्ड है, लगे हुए हैं। तो इसको सबसे पहले हम स्क्रू खोलना शुरू करेंगे इसके। तो अब सबसे पहले हम इसमें बैटरी को डिस्कनेक्ट करेंगे। आपका ऑन ऑफ स्विच को भी निकाल देंगे। तो इसको हम फिलहाल बैटरी को निकालने के लिए इसको हीट अप कर लेंगे एक बार। इससे बैटरी और आपका डिस्प्ले दोनों निकल जाता है। तो इसको हम प्रॉपरली हीट अप कर देंगे, और हीट होने के बाद हम बैटरी को निकालेंगे। इसको भी हम 5 मिनट के लिए 100 डिग्री सेल्सियस पर हीट कर देंगे। तो फिलहाल हम इसमें आपका डिस्प्ले को चेक कर लेंगे, और आपका टाइम बचाने के लिए मैं इसकी जो आगे वाला डिस्प्ले है इसको निकाल देता हूँ पहले ही। इसमें भी आप हीट करेंगे और इसका कॉम्बो आगे से फ्रंट से निकाल देंगे। तो जैसा कि हमारा कॉम्बो चल रहा है प्रॉपरली, तो फिलहाल हम इसको बैटरी को रिमूव करेंगे पहले, और उसके बाद इसको रिमूव कर देंगे। और इसका फ्रंट अब इसमें हम डिस्प्ले को लगाना शुरू करेंगे। तो जैसा कि मैंने इसका फ्रंट साफ कर दिया है, तो फिलहाल हम इसमें ओसी शीट्स लगाएंगे, और उसके बाद ग्लू लगाएंगे इसके ऊपर। तो इसमें हम प्रॉपरली ओसी शीट्स को सारे लगा देंगे।
तो फिलहाल हमने उसी शीट्स लगा दी है, तो अब हम इसमें पेस्ट लगाना शुरू करेंगे। तो जैसा कि ग्लू हम इस पे लगा चुके हैं, ग्लू पेस्ट को, तो अब हम इसको उसी शीट्स को निकाल के इसमें चिपकाना शुरू करेंगे। तो जैसा कि चिप चुका है, तो अब हम बैटरी को भी इसमें कनेक्ट कर देंगे। तो ये हमारा लग चुका है, तो अब हम इसमें स्क्रू लगाना शुरू करते हैं फिलहाल। तो फिंगरप्रिंट को भी लगा देंगे हम, और इस पे स्क्रू और पत्ती को लगा देते हैं वापस। तो जैसा कि हमारा बैक पैनल लग चुका है, तो एक बार हम इसको
प्रॉपरली चेक कर देंगे कहीं से गैप तो नहीं है बाहर से। तो इसमें हम प्रॉपरली टेपिंग कर देंगे एक बार, ताकि ये आपका प्रॉपरली जब तक 1-2 घंटे में प्रॉपरली चिपक जाए इसमें डिस्प्ले प्रेशर के साथ। तो जैसा कि ये हमारा हो चुका है प्रॉपरली, एक बार हम इसका टच चेक करेंगे चला के। तो हमारा टच प्रॉपरली चल रहा है। तो आपको मेरा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर करें। सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना है। थैंक यू।